100 सब्सक्राइबर पूरे होने की खुशी में मैं तुम्हें डिकोडिंग YT ट्यूब सेंसी और एल्ग्रो के 800 से अधिक साउंड इफेक्ट्स देने जा रहा हूँ। और वीडियो को स्किप करने की गलती मत करना क्योंकि लिंक पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। मैं तुम्हें दो टाइप के साउंड इफेक्ट्स देने वाला हूँ। पहला सिनेमैटिक साउंड इफेक्ट्स जो ध्रुव राठी और नीतीश राजपूत अपने वीडियो में यूज करते हैं। दूसरा है फॉर्मल साउंड इफेक्ट्स जो ट्यूब सेंसी, डिकोडिंग YT और बाकी सारे यूट्यूबर्स यूज करते हैं। अब सबसे पहले सिनेमैटिक साउंड इफेक्ट्स का प्रीव्यू देखो। आने वाले वीडियो में मैं तुम्हें ग्रिड बैकग्राउंड, मोशन बैकग्राउंड, एनिमेटेड GIF, ग्लोइंग आइकन, बैकग्राउंड म्यूजिक, स्टॉक वीडियो और भी बहुत कुछ देने वाला हूँ, तो सब्सक्राइब करके रखो।